बरगढ़ पुलिस रो बड़ सफलता। आंतरराज्य निशा बेपारी गैंग उपरे चढ़ाऊ करी 15 जन अभियुक्त मानकु गिरफ्त करिछे पुलिस। ई अभियान रे पुलिस जबत करिछे 5टा देसी पिस्तल, 20टा जीवन गुली और 1500 बोतल बेआईन कफ सिरप। तार संगे जबत हेचे 3टा खाली कोका, 16टा मोबाइल, 5टा 4 चकिया गाड़ी और नगद 57,000 टंका। एसपी पीएस मीना सांबादिक सम्मेलन में सूचना देछन जे इटा गुटे संगठित आंतरराज्य गैंग। निशा बेपार संगे इमाने देसी पिस्तल कारबार रे भी जड़ित रहिछन। गिरफ अभियुक्त माने छत्तीसगढ़, जगतसिंहपुर, कटक, जाजपुर, बलांगीर, बरगढ़ और अताबिरा अंचल बोलिकरी जना पड़िछे। पुलिस ई गैंग रो अटका कारबार बाबदे अटका तदन जारी रखिछे। अताबिरा, बरगढ़ टाउन, सदर और विजयपुर थाना रे 4टा मामला रुजु होइछे।